दोस्तों, एक बार फिर आज हम आपके सामने वीडियो के माध्यम से उपस्थित हुए हैं। सबसे पहले अपने सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं कहना चाहता हूं कि आप लोग एनबीएस टाइपिंग रिलेटेड इशू आ रहा है कि कैसे करें, क्या करें और शुरू करें टाइपिंग कि ना करें। ये सारी बातों पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे। बात है एनबीएस टाइपिंग रिलेटेड, तो हम एक चीज़ और बता दें, आप मान के चलिए 1 हफ्ते में रिजल्ट आने वाला है आपका। मैं सिर्फ जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट की बात कर रहा हूँ, उसका 1 हफ्ते तक रिजल्ट आ जाएगा और 20 से 25 अप्रैल तक उसका आपका टाइपिंग होना शुरू हो जाएगा। तो आप इस समय टाइपिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और ये भी जान लीजिए, टाइपिंग कोई एक खेल नहीं है कि हर दिन बहुत ही जल्दी आप सीख जाओगे, यह संभव है। टाइपिंग में कम से कम 3 महीने लगता है बेसिक जानने में, उसके बाद आपको स्पीड बनाने में, स्पीड के साथ एक्यूरेसी बनाने में। तो चलिए आज हम एनबीएस की पूरी टाइपिंग को डिटेल से समझते हैं। क्या है एनबीएस, कैसे लेती है टाइपिंग, क्या होता है। मैं 2019 में ऑलरेडी टाइपिंग दे चुका था इसका। और टाइपिंग में ये भी मैं बता रहा हूँ, टाइपिंग बहुत लोगों को बहुत कुछ आता है तभी फेल क्यों हो जाते हैं, ये चीज़ें हम आप लोग डिस्कस करेंगे। आप लोग टाइपिंग के बिल्कुल हल्के में ना लें। अगर टाइपिंग को आप हल्के में लेंगे तो आप एग्जाम को बहुत अच्छा करके आए हैं, बहुत अच्छा पेपर, बहुत अच्छा नंबर है, तब भी आप फेल हो जाएंगे और आपसे कम नंबर वालों को जॉब मिल जाएगा। अक्सर टाइपिंग में यही होता है कि कम नंबर वालों को जॉब मिल जाता है और ज़्यादा नंबर वाले फेल भी हो जाते हैं। तो अभी लड़ाई बहुत बड़ी बाकी है कि क्योंकि अभी 5 स्टूडेंट एक पद के लिए जाएंगे, 5 में से कोई भी सिलेक्ट हो सकता है, क्योंकि 2-3 लोग तो टाइपिंग में ऑलरेडी फेल हो जाते हैं। तो इसलिए आप चलिए हम लोग एनबीएस टाइपिंग रिलेटेड इशू को डिटेल में समझते हैं और कैसे क्या करना है, क्या होती है टाइपिंग, सारी चीज़ों के लिए। चलिए चलिए हम लोग बताते हैं टाइपिंग। एनबीएस टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड पर मिनट है। कि डिप्रेशन आपको कितना मारना है, 150 की डिप्रेशन, मतलब कि 5 बार आपको की दाबना है। आपने जैसे मान लीजिए आपने APPLE ऐसे ABC करके मारते हैं तो उसको डिप्रेशन कहते हैं। उसमें स्पेस भी काउंट होता है, कामा, इन्वर्टेड कामा, सारी चीज़ें उसमें काउंट होता है। मतलब आपको की मारना है। उसके बाद टाइम आपको 10 मिनट मिलेगा। टोटल वर्ड 300 आएंगे। टोटल की जो होगा 1500 की आएगा। मतलब इसमें की का खेल है, वर्ड का नहीं है कि नहीं बड़ा बड़ा 300 वर्ड दे दिया जाएगा और आप टाइपिंग कर ही नहीं पाएंगे, ये चीज़ें नहीं होता है। टाइपिंग में होता है कि आपको 1500 की पूरा इन्वर्टेड कामा कामा फुल स्टॉप सारी चीज़ों को मिलाकर 1500 बार की को आपको दाबना है। की को, की मतलब होता है कंप्यूटर के की को दाबना है, 1500 की मारना है। शब्द हो सकता है 290 ही, उसमें की डिप्रेशन ज़्यादा हो। तो कुल मिला के की डिप्रेशन एक मैंने अप्रॉक्सीमेटली बताया 300 वर्ड की टाइपिंग होती है, 10 मिनट की होती है। टोटल 1500 की रहता है। चलिए और आगे समझते हैं इसमें है क्या। तो टाइपिंग कंप्यूटर स्क्रीन पर होगा। पहली नंबर टाइपिंग जो होगी कंप्यूटर स्क्रीन पर होगी और आपके ऊपर कंप्यूटर पे मॉनिटर रहेगा और नीचे आपको टाइपिंग करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें ऐसे होता है। और इरर क्या कैसे है, इरर यूआर के लिए 7% होता है। 7% मतलब आपको गलती माफ होगी। इसका मतलब ये हुआ कि 21 गलती 300 में आपकी वर्ड की माफ होगी। 21 गलती मतलब जैसे APPLE, एप्पल में ई नहीं लिखते हैं तो आपको पूरे वर्ड को गलत माना जाएगा। ये मत सोचिए कि मैंने ई गलत लिख दिया तो नहीं, आपका 21 वर्ड मतलब एक वर्ड में कुछ भी गलत कर देते हैं तो पूरा वर्ड आपका गलत माना जाएगा और आपकी एक गलती मानी जाएगी। तो आपकी एक्यूरेसी, ए मीन्स मैंने एक्यूरेसी रखा है, एक्यूरेसी यूआर की 93% होनी चाहिए। लेकिन 93% घर पे होगी तो आप कभी नहीं पास कर पाओगे। आपको क्लियरतः आपको कम से कम 98% घर पे एक्यूरेसी होनी चाहिए, तभी कोई भी टाइपिंग का हो, कोई भी कैटेगरी का हो। मैं तो कहता हूँ 98% आपकी एक्यूरेसी, दुनिया का कोई भी टाइपिंग एग्जाम आप फेल नहीं हो सकते हैं। क्योंकि टाइपिंग क्या है कि वहां जब जाएंगे आपको हाथ कांपने लगेगा, आपकी हड़बड़ाहट होगी, आप उसी धैर्य से काम ले लिए तो उसी का काम बन जाता है। चलिए ओबीसी, ओबीसी की टाइपिंग में 10% मार्क, मतलब जर्नल का 7% होता है और सारी कैटेगरियों को टाइपिंग में 10% की छूट मिलेगी, मतलब 30 वर्ड का छूट मिलेगा। 30 वर्ड मतलब होता है कि 90 की एक्यूरेसी होनी चाहिए। 100 में 90 वर्ड आपका सही होना चाहिए। लेकिन आप घर पे अगर 90 वर्ड सही मारते हैं तो नहीं सही होगा, कभी नहीं सही होगा, आप एग्जाम नहीं निकाल सकते, कड़वा सत्य है। आपको घर पे कम से कम 98% आपको एक्यूरेसी होनी चाहिए। मैटर बहुत ईजी आता है, मैटर की बात ना करें, मैटर बहुत ईजी आता है।
और ये देखिए सारी एससी का भी वही हाल है और एसटी का पीएच का भी 90 पर। कुछ लोग मुझसे पूछ रहे थे पीएच पीएच ऐसा कुछ नहीं है, पीएच को भी 10% की छूट मिलेगी और इसमें ईडब्ल्यूएस को भी 10% छूट। अभी इसमें ये भी नहीं आया कि पीएच कैटेगरी वालों को जो वन आर्म दिक्कत होती है उनको कैसे छूट मिलेगी, क्या मिलेगी, अभी उसका कोई वो नहीं आया। और रही बात टाइपिंग, टाइपिंग इस बार जल्दी क्यों होगा मैं ये भी बता रहा हूँ। इस बार टाइपिंग का जो मीडियम है फॉर्म के साथ ही ले लिया गया है कि आपको इंग्लिश में देना है या हिंदी में देना है। तो बात यह है कि इस पहली बार क्या था 2019 में टाइपिंग का इशू जो था, टाइपिंग से रिलेटेड इशू ये था कि उसमें टाइपिंग जब रिजल्ट आया था तब आपसे मांगा गया था कि ऑब्जेक्शन मांगा गया था कि मतलब फॉर्म में कि आप क्या देना चाहते हैं टाइपिंग, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं, तो इसलिए इस बार रिजल्ट बहुत जल्दी आएगा, मतलब टाइपिंग जल्दी होगी, तो इसमें कुछ है नहीं। तो रिजल्ट में कुल मिला के मैंने बताया, इसके पहले भी वीडियो में मैं बता चुका हूँ कट ऑफ क्या जाएगी इससे और उसके बाद कितने बच्चे क्वालिफाई होंगे, सारी डिटेल आप वीडियो के आई बटन पे हमारा वीडियो है उस पर आप जाकर देख सकते हैं। और रही बात ईडब्ल्यूएस, अब इतने हो गए, एक्यूरेसी इतनी हो गई, और सुनिए बैक स्पेस अलाउ रहेगा, इंटर अलाउ रहेगा, सारी चीज़ें आपको अलाउ रहेगी। उस समय आप कुछ भी कर सकते हैं, बैक में आ सकते हैं। हाँ लेकिन धैर्य रखिएगा, आप पहले शुरू में धीरे धीरे टाइपिंग करिए और बाद में अपनी स्पीड को बनाइए। मैं ये भी कह रहा हूँ 30 की स्पीड से आपकी टाइपिंग कभी नहीं निकल सकती, आपको कम से कम 35 से 40 के बीच में आपकी टाइपिंग रहनी चाहिए, तभी आप टाइपिंग क्वालिफाई कर पाएंगे। क्योंकि वहाँ आपका थोड़ा धैर्य गड़बड़ हो गया तभी आपकी स्पीड होगी, तो आप अपनी टाइपिंग स्पीड को बना ले जाएंगे। रही बात टाइपिंग कैसे करें, मैं तो कहता हूँ टाइपिंग के लिए आप कम से कम दिन भर में 1 2 से 3 घंटा भी करिए, जब रिजल्ट आ जाएगा ज़्यादा करिए, लेकिन हाँ ये भी मैं बताता हूँ 1 घंटे टाइपिंग करने के बाद कम से कम आप 4 घंटे बाद दोबारा टाइपिंग करिए। और तुरंत आप टाइपिंग करते हैं और हाथ आपका मूव करना बंद कर देता है, आपको हरासमेंट आ जाती है, तो आप टाइपिंग की स्पीड ऑटोमेटिक लो हो जाएगी। और रही बात दूसरी बात, आपको मैं ये भी बताना चाहता हूँ टाइपिंग आप सॉफ्टवेयर पे करिए ज़्यादा से ज़्यादा। उसमें टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर पे एक गेम आता है ABCD मारने के लिए, उसको गेम को आप ज़्यादा से ज़्यादा मारिए खाली समय में और टाइपिंग स्पीड करिए, धैर्य से करिए, टाइपिंग दीजिए। और रही बात एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, टाइपिंग में आप कभी भी बहुत जल्दी और पूरी फुल कंसंट्रेट से करिए, जब भी करिए तो पूरे मनोविवेक से करिए। ये नहीं कि आपका मन कहीं और लगाए और टाइपिंग करेंगे, गलती होगी आप हरासमेंट हो जाएंगे। तो टाइपिंग जब भी करिए सीधा बैठिए, कुर्सी पर बैठिए और टाइपिंग करिए। और मैं ये भी कर रहा हूँ, आप जब तक गेम उसमें ABCD मारेंगे, ए की बी की सी की मारेंगे, तो उसमें क्या होगा आपकी की डिप्रेशन मारने की आदत पड़ जाएगी। और रही बात गलती, गलती आपको सोचिए कि मुझे 100% गलती, मतलब कि गलती ना हो, 100% हमारी एक्यूरेसी रहे। इसीलिए मैं बता रहा हूँ टाइपिंग में बहुत अच्छी अच्छी टाइपिंग को लोगों को अनक्वालिफाइड की स्पीड बहुत अच्छी होती है लेकिन एक्यूरेसी नहीं होती है। तो गवर्नमेंट के एग्जाम में कुल मिला के डिपेंड करता है आपकी एक्यूरेसी कितनी है। आपकी स्पीड तो है ही जो भी है, लेकिन एक्यूरेसी मेन डिपेंड करते हैं। आपकी स्पीड बहुत कुछ है लेकिन आप आधा गलत लिख देते हैं तो कोई मतलब नहीं है आपके टाइपिंग से। रही ये सारी बातें, मैंने आपके साथ डिटेल चर्चा किया, और अच्छा लगे तो आप लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो पाने के लिए, और बेल आइकन को दबाइए क्योंकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आपके पास पहुँचे। और रही बात रिजल्ट की, तो रिजल्ट आ जाएगा 1 हफ्ते बाद। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर शेयर करिए दोस्तों के साथ, देखिए। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।